है हमारी PVM 1500 वेंटिलेटर, मोस्ट एडवांस्ड पावरफुल टर्बाइन बेस्ड वेंटिलेटर. This ventilator comes with a 15 inch full touch display. This is 15 inch high resolution full touch display. तो इसमें जो है आपको पूरी टच की फैसिलिटीज़ मिल जाता है और उसके साथ साथ आपको एनकोडर भी आता है. मतलब कोई भी वैल्यूज़ को बढ़ाना कमाना हो तो उसके साथ साथ ही आप एनकोडर से भी काम कर सकते हैं और इसको स्लाइडिंग भी कर सकते हैं. तो ये हो गई बहुत ही इजी टू यूज़ फैसिलिटी. और 15 इंच डिस्प्ले जो है वो हाई एंड डिस्प्ले है, हाई रेजोल्यूशन डिस्प्ले है. किसी भी एंगल से आप इसको क्लियरली देख सकते हैं. तो जब एक बात होता है आईसीयू की बड़ा सा, तो उसमें ये जो बड़ा सा स्क्रीन है ये आपको बहुत विजिबिलिटी देता है ताकि बहुत दूर से आप इसके सारे डेटास को देख सके. डॉक्टर साहब बहुत दूर से भी डेटा को देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं और पेशेंट को कुछ भी ज़रूरत हो तो वो उसको सजेस्ट कर सकते हैं अपने टेक्नीशियन को या नर्स को कि आप ये चेंज करिए. तो ये बहुत अच्छा विजिबिलिटी देता है और अच्छा इजी टू यूज़ है, बहुत इजी टू यूज़ है. टच स्क्रीन है, विथ साथ साथ एनकोडर भी आता है. और इसमें जो एक्सपिरेटरी फ्लो सेंसर आता है, देखिए ये इजीली रिमूवेबल है और ये रीयूजेबल है. ये इजीली रिमूवेबल है एंड ये रीयूजेबल है. तो इसमें क्या है, ये रीयूजेबल होने से आपको इसमें बार बार फ्लो सेंसर चेंज करने का कोई ज़रूरत नहीं है और मशीन ऐसे रीयूजेबल है. आप इसको ऑटोक्लेव करके रीयूज़ कर सकते हैं. ठीक है. और ये आता है हम लोगों का प्रॉक्सिमल फ्लो सेंसर. तो ये बहुत ही कम प्राइस में भी आता है और ये डिस्पोजेबल्स है. तो आप पर पेशेंट इसको चेंज कर सकते हैं फॉर सेफ्टी और फॉर एक्यूरेसी. ठीक है. अभी हम आते हैं हमारे वेंटिलेटर पे. देखिए यहाँ पे इस वेंटिलेटर पे कन्फिगरेशन एडल्ट, पेडियाट्रिक, न्यूनेटल तीनों कन्फिगरेशन आता है. और जो न्यूनेटल है वो 2 ml से स्टार्टिंग होता है. आप 1 kg से स्टार्ट कर सकते हैं यहाँ पे सिलेक्शन. और जब वॉल्यूम पे जाते हैं तो इसको आप 2 ml से स्टार्ट कर सकते हैं. मतलब आपके पास अगर प्री मैच्योर्ड बच्चा भी हो, 500 ml का बेबी भी हो, तो उसको आप इस मशीन से वेंटिलेट कर सकते हैं. तो ये डेडिकेटेड न्यूनेटल वेंटिलेटर है एज वेल एज यूनिवर्सल वेंटिलेटर है. मतलब आप एडल्ट, पेडियाट्रिक, न्यूनेटल तीनों पेशेंट को आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं. एडल्ट, पेडियाट्रिक, न्यूनेटल तीनों काइंड ऑफ पेशेंट को आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं. इसमें देखिए एक खास बात यह है कि इसमें जो आइडियल बॉडी वेट है वो आप आइडियल बॉडी वेट डाल सकते हैं पेशेंट की. ठीक है. पेशेंट की आइडियल बॉडी वेट डाल के आप इसको सिलेक्ट कर सकते हैं. देखिए यहाँ पे अपने हाइट डाल दिया पेशेंट का. आपको खाली एक हाइट मेज़र करना है. ठीक है. बाकी सारे कई वेंटिलेटर पे क्या होता है, आपको बॉडी वेट डालना पड़ता है और एक्चुअली बॉडी वेट के साथ मशीन का कोई रिलेशन नहीं होता है. वेंटिलेटर का होता है आइडियल बॉडी वेट जो कि हाइट के ऊपर डिपेंड करता है. तो यहाँ पे आप डायरेक्ट हाइट पुट कर सकते हैं. पेशेंट की हाइट जस्ट आप मेज़र कर लीजिए और डायरेक्ट पुट करने से मशीन ऑटोमेटिकली जो यहाँ पे आइडियल बॉडी वेट है वो कैलकुलेट कर लेगा. और आइडियल बॉडी वेट के हिसाब से यहाँ पे जो टाइडल वॉल्यूम्स है एंड बाकी जो उसके पैरामीटर्स है सारा कुछ मशीन ऑटोमेटिकली यहाँ पे सेट कर लेगा. और बिफोर स्टार्टिंग वेंटिलेटर अगर आपको कोई भी पैरामीटर चेंज करना है आप यहाँ से उसको चेंज कर सकते हैं टच एंड स्क्रॉल करके. ठीक है. थोड़ा बहुत वॉल्यूम चेंज करना है तो आप यहाँ से टच एंड स्क्रॉल कर सकते हैं. यहाँ से भी आप कंफर्म कर सकते हैं. यहाँ से भी आप कंफर्म कर सकते हैं. तो दोनों तरफ से आप यूज़ कर सकते हैं, या तो टच या तो आपका एनकोडर बटन. और मोड्स के भी आपको चेंज करना है. देखिए इस पर सारा मोड्स आते हैं. जैसे एडल्ट के लिए आपको प्रेशर कंट्रोल, वॉल्यूम कंट्रोल जो हो गए आपकी मैंडेटरी मोड्स, SIMB प्रेशर कंट्रोल, SIMB वॉल्यूम कंट्रोल हो गई, CPAP प्लस PSV आपका हो गया, वीनिंग मोड. इस पर कंटिन्यूस वेंटिलेशन के लिए डुओ वेंट है, PRVC है, प्रेशर रेगुलेटेड वॉल्यूम कंट्रोल है, CPR भी है और इसके साथ साथ SMB भी है और वॉल्यूम सपोर्ट भी है. मतलब जो आप प्रेशर पे करते हैं कि जो एक प्रेशर सपोर्ट वेंटिलेशन होता है, प्रेशर ऑटोमेटिकली सपोर्ट जाता है, वो वॉल्यूम सपोर्ट भी इसमें है. तो वॉल्यूम सपोर्ट के लिए आपको अलग से पैसा इसमें ऐड नहीं करना पड़ रहा है, कुछ ऑप्शनल पे नहीं करना पड़ रहा है. इसमें वॉल्यूम सपोर्ट है और न्यूनेटल में भी वॉल्यूम सपोर्ट इसमें इनबिल्ट है, जो कि न्यूनेटल में आज की डेट में वर्ल्ड वाइड एक बहुत यूजफुल मोड्स है वॉल्यूम सपोर्ट, वो भी इसमें इंक्लूडेड सब कुछ है. और इसके साथ साथ O2 थेरेपी भी है. अगर आपको हाई फ्लो यूज़ करना है तो इस मशीन पे हाई फ्लो सब कुछ रेडी है. आपको हाई फ्लो यूज़ करने के लिए खाली रिकमेंडेड है कि एक आप ह्यूमिडिफायर लगा लीजिए, उस पर आप इसमें हाई फ्लो भी कर सकते हैं मशीन पे. तो ये सब सारे सेटिंग्स आप कर लेने के बाद जब आप मशीन को स्टार्ट करेंगे तो मशीन का लुक्स कुछ ऐसे दिखेगा आपको, जिसमें आपको ऑन स्क्रीन 3 ग्राफ्स दिख रहा है. और आपको अगर पेशेंट कैसा बिहेव कर रहा है, पेशेंट कैसा धीरे धीरे इंप्रूव कर रहा है, पेशेंट का लंग्स कंडीशन कैसा है, लूप देखना है तो आप इसमें लूप भी देख सकते हैं. सारा कुछ ऑन स्क्रीन है. आप लूप देखना है, वेवफॉर्म देखना है या तो वैल्यूज़ देखना है, सारा इसमें एकदम मॉनिटरिंग की जो सारे पैरामीटर्स होता है, लाइक
कितने स्पॉन्टेनियस ब्रेथ पेशेंट ले रहा है, कितना मैंडेटरी ब्रेथ पेशेंट ले रहा है, कितना मिनट वेंटिलेशन स्पॉन्टेनियस जा रहा है, कितना मैंडेटरी जा रहा है, मैंडेटरी वेंटिलेशन एक्सपिरेटरी, एवरीथिंग इसमें आप देख सकते हैं। पी फ्लैट, पी कितना जा रहा है, एवरीथिंग। तो ये सब सारे पैरामीटर्स क्या होता है, कितना मैंडेटरी और कितना स्पॉन्टेनियस, ये अगर अलग से आप देख पा रहे हैं तो आप डिसीजन ले पाएंगे कि आपका पेशेंट कितना इम्प्रूव कर रहा है। हर घंटे में, हर मिनट में, हर जब सेकेंड में पेशेंट कितना इम्प्रूव कर रहा है, तो वो आपको यहाँ पे ऑन स्क्रीन सारा डेटा दिख जाएगा। उसके साथ साथ कंप्लाइंस, रेजिस्टेंस, लंग्स का कंप्लाइंस कैसे चेंज हो रहा है, लंग का रेजिस्टेंस कैसे चेंज हो रहा है, लंग्स अगर एयरडियस कंडीशन पे है, सीओपीडी कंडीशन पे है, सब कुछ यहाँ पे आप ऑन स्क्रीन डेटा देख सकते हैं। इसके साथ साथ और भी सारे डेटास है, PIF है, RCXP है जो आपको बताता है लंग की कंडीशन, इसमें वर्क ऑफ ब्रीदिंग है, वर्क ऑफ ब्रीदिंग वेंट है, टोटल है, एवरीथिंग। मतलब RSBI रैपिड सेलो ब्रीदिंग इंडेक्स है, PEF है, तो एवरीथिंग इसमें आपको दिखेगा। C20/C है, मतलब जितने भी आज के डेट में वर्ल्ड पे सारे पैरामीटर्स हैं लंग को चेक करने के लिए ड्यूरिंग वेंटिलेशन, एवरीथिंग इसमें है। मतलब ये एक कॉम्पैक्ट हाई एंड वेंटिलेटर है। जो भी आपकी आज की वर्ल्ड क्लास में जो चलता है, जैसे जो सारे कंपनियां सारे वर्ल्ड में बिजनेस करते हैं, उनके जितने भी फीचर्स फंक्शन है, सारे फीचर्स फंक्शन हम लोगों ने इस पर डाले हुए हैं। इसमें सारा कुछ फीचर्स है। एक वेंटिलेशन पे पेशेंट जब रहता है, एक हाई एंड वेंटिलेशन का जो काम होता है, पेशेंट को सारा कुछ मॉनिटरिंग करना, पेशेंट की रेजिस्टेंस, कंप्लायंस, RCXP, नेगेटिव फोर्स, पेशेंट की RSBI, C20/C, पेशेंट की वो वर्क ऑफ ब्रीदिंग, एवरीथिंग इसमें मॉनिटरिंग आप देख सकते हैं। तो मतलब आप इस वेंटिलेटर का चलाते हुए पेशेंट के ऊपर पूरा श्योर हो सकते हैं कि आपका पेशेंट का लंग कंडीशन उस टाइम पे कैसा है, आपका पेशेंट का लंग कंडीशन कैसा था, और रिस्पेक्टिवली वो कैसा चेंज हो रहा है। तो आपको डिसीजन लेने में वो बहुत आसान होता है कि आप वेंटिलेशन कैसा स्ट्रेटेजी लेंगे, आप उसमें कैसा उसको वेंटिलेट करेंगे, सारा पैरामीटर्स को आपको कैसे डिसाइड करेंगे। तो सारे जो मॉनिटरिंग्स है यहाँ पे आपको वो आ जाता है। और इसके साथ साथ वेव के साथ साथ भी आप ऑन स्क्रीन सारे मॉनिटरिंग भी देख सकते हैं। और अगर आपको इसका स्क्रीनशॉट लेना है और इसको सेव करके रखना है, तो भी वो आप यहाँ पे स्क्रीनशॉट लेके, यस स्क्रीनशॉट आपका आ जाता है, स्क्रीनशॉट सेव हो जाता है। और वो चीज़ को आप बाद में स्क्रीनशॉट निकाल भी सकते हैं पेन ड्राइव लगा के, या तो बाद में उसको आप देख भी सकते हैं। कोई ऐसा लगा कि इसको आपको सेव करके रखना है, तो आप सेव करके रख सकते हैं फॉर डेटाबेस। और इसमें O2 है सक्शन के लिए, ऑटोमेटिक सक्शन रूटीन जो होता है वो भी यहाँ पे है, आप ऑटोमेटिक रूटीन सक्शन कर सकते हैं। यहाँ पे इनबिल्ट नेबुलाइजर है, आपको पेशेंट को इनबिल्ट नेबुलाइजर देना है तो आप वो भी कर सकते हैं। यहाँ से डायरेक्ट मोड को आप चेंज कर सकते हैं, ड्यूरिंग रनिंग वेंटिलेशन आप यहाँ पे सारे मोड्स वगैरह चेंज कर सकते हैं, सेटिंग्स वगैरह चेंज कर सकते हैं। यहाँ से आप इंस्पिरेटरी होल्ड, एक्सपिरेटरी होल्ड भी कर सकते हैं। आपको अगर कोई मैनूवर्स करना हो, जैसे कोई रेडियोलॉजी का पिक्चर लेना हो, या तो आपको एक्सपिरेटरी होल्ड करके कोई वॉल्यूम ट्रैप देखना हो, वो सब आप यहाँ से डायरेक्ट एक्सपिरेटरी होल्ड कर सकते हैं। आप यहाँ से नेबुलाइजर को भी कंट्रोल कर सकते हैं। आप इंट्रिंसिक पीप अगर कुछ है यहाँ पे आप स्टार्ट करेंगे तो एक्सपिरेटरी होल्ड होकर ऑटोमेटिकली कोई वॉल्यूम अगर ट्रैप हो रहा है लंग्स पे, तो वो आप देख सकते हैं। ये आपको बहुत मदद करता है जब आपका लंग कंडीशन COPD हो, तो वॉल्यूम ट्रैप आपको डिटेक्शन कर पाना, ये आपको बहुत हेल्प करता है सही वेंटिलेशन को जज करने के लिए। इसमें है P01 ऑकुलेशन प्रेशर, मतलब आपका जो मसल्स है वो कितना स्ट्रॉन्ग है वेंटिलेशन से निकलने के लिए पेशेंट की, वो भी आपको यहाँ से आप डायरेक्ट चेक कर सकते हैं। P01 भी इसमें इनबिल्ट है। नेगेटिव इंस्पिरेटरी फोर्स भी यहाँ पे है, नेगेटिव इंस्पिरेटरी फोर्स को भी आप देख सकते हैं। सेम अगेन मसल पूरा कैसा है और नेगेटिव फोर्स कैसा पेशेंट जनरेट कर पा रहा है अपने आप से, सारा कुछ इसमें आप देख सकते हैं। PV लूप्स जो है, यहाँ से आप PV लूप्स देख सकते हैं। आप इसमें से रैम खोज सकते हैं, मतलब आपका जो लोअर इन्फ्लेक्शन पॉइंट है, मतलब पीप को आप खोज सकते हैं। और इसमें जो एन पीप आप देख सकते हैं, मतलब आपको इसमें ये जो पीप फाइंडर होता है ये भी आपको यहाँ पे डायरेक्ट सब इनबिल्ट मिल जाता है। इसी सारा फीचर्स जो है यहाँ पे, ये सारे फीचर्स अगर आपको बाहर कोई भी वेंटिलेटर पे लेना हो जो वर्ल्ड वाइड चलता है ऐसे वेंटिलेटर पे, तो ये आपको हर एक चीज़ में लाखों की आपको एक्स्ट्रा ऑप्शनल कॉस्ट पे करना पड़ता है। बट यहाँ पे आपको ये सब नहीं, ये है SpO2 का जो है ऑक्सीजन SpO2 इंडेक्स SI जिसको हम लोग कहते हैं, वो भी यहाँ पे है। तो इसमें सारा कुछ है, मतलब जो भी बाहर ये सारे फीचर्स जो वर्ल्ड वाइड कंपनीज़ है उसमें जो सारा फीचर्स आपको लाख रुपए से आता है, और एक ये सारा फीचर्स के साथ मशीन लेने पे आपको अप्रॉक्स 18 to 20 लाख का प्राइस पड़ जाता है। वही चीज़ हम लोग मेड की तरफ से दे रहे हैं बहुत ही इकोनॉमिकल प्राइस में। और जो इसका क्वालिटी है ये वर्ल्ड क्लास क्वालिटी है, वर्ल्ड क्लास स्टैंडर्ड्स है, सारे सर्टिफिकेशन इसका है और सारे फीचर्स इसका है, और सारा कुछ इसमें इनबिल्ट दिया गया है। मतलब आप मेट का अगर TVM 1500 आपके पास है, मतलब आपके पास वर्ल्ड का सबसे हाईएस्ट
फैसिलिटी वेंटिलेटर आपके पास है, और उस वेंटिलेटर से आप कुछ भी कर सकते हैं पेशेंट के साथ। तो सारा कुछ इसमें है। और ये है मेड का TVM 1500 वेंटिलेटर्स। और इसके लिए आपको अगर और भी डिटेल्स में आपको जानना है और डेमो आप करवाना चाहते हैं, इसका डेमो देखना चाहते हैं, तो ज़रूर आप लोगों से कॉन्टैक्ट करिए। थैंक यू।